ज्यादा पाने के चक्कर में सब कुछ खो दिया। एक जंगल में एक शेर रहता था जो बहुत लालची था। एक दिन उसे बड़ा मांस का टुकड़ा मिला। नदी पार करते समय उसने पानी में अपनी परछाई देखी। उसे लगा दूसरा शेर बड़ा टुकड़ा लिए है और उसका अपना खाना भी पानी में बह गया। लालच हमेशा नुकसान देता है।